अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप सब खैर वाफियत से होंगे। नाज़रीन ग्रामी, जम्मू कश्मीर में एक बार फिर मौसम ने करवट लेना शुरू कर दी है और महकमा मौसमियात की ताज़ा पेशन गोई के मुताबिक हफ्ते तक वादी कश्मीर समेत जम्मू के कई इलाकों में वक्फे वक्फे से बारिश, गरज चमक और तेज़ हवाओं का सिलसिला जारी रह सकता है। माहिरीन के मुताबिक अगरचे मुसलसल बारिश की तवक्का नहीं है, लेकिन मुख्तलिफ इलाकों में अचानक तेज़ बारिश, आंधी और बाज़ मुकामात पर ज़ालाबारी लोगों के लिए मुश्किलात पैदा कर सकती है। या नाज़रीन, मैं आपको बता दूं कि कश्मीर वेदर वॉच की जानिब से जारी एडवाइजरी में कहा गया है कि वादी कश्मीर में मौसमी सरगर्मियाँ निस्बतन ज़्यादा रहेंगी। ख़ास तौर पर शाम और रात के औकात में अचानक बादल बनने के इम्कानात हैं, जिसके नतीजे में मुख्तसर वक़्त के लिए शदीद बारिश या गरज चमक वो हो सकती है। बाज़ इलाकों में तेज़ हवाओं के साथ बिजली गिरने का खतरा भी मौजूद है, जिसकी पेश नज़र आवाम को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने का मशवरा वो दिया गया है। गुज़श्ता चंद दिनों के दौरान कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में मौसम में अचानक तब्दीली देखी गई है। कहीं शदीद बारिश हुई तो कहीं ज़ालाबारी ने किसानों और बाग मालकान की परेशानी बढ़ा दी। जनूबी कश्मीर के कई इलाकों में रात के वक़्त होने वाली ज़ालाबारी से सेब के बागात और सब्जियों की फसलों को नुकसान पहुंचने की इतलात सामने आई। मुकामी किसानों का कहना है कि अगर आने वाले दिनों में भी यही सूरत हाल बरकरार रही तो फलों की पैदावार मुतासिर हो सकती है। उधर बालाई पहाड़ी इलाकों में मौसम मज़ीद सर्द हो गया है। बाज़ मुकामात पर हल्की बर्फ़बारी और शदीद ठंडी हवाओं ने लोगों को दोबारा गर्म कपड़े निकालने पर मजबूर कर दिया है। सयाहती मुकामात पर मौजूद सयाह भी मौसम की अचानक तब्दीली से हैरान दिखाई दिए। कई इलाकों में धुंध और बारिश के बाइस सड़कों पर ट्रैफिक की रफ्तार सुस्त पड़ गई, जबकि पहाड़ी रास्तों पर सफ़र करने वालों को खास एहतियात की हिदायत वो दी गई है। वहीं महकमा मौसमियात के माहिरीन का कहना है कि मौसमी निज़ाम ज़्यादा तवील नहीं होगा, लेकिन इस दौरान मुकामी सतह पर शदीद मौसमी सरगर्मियाँ देखने को मिल सकती हैं। उन्होंने खबरदार किया है कि गरज चमक के दौरान खुले मैदानों, नदी नालों और कमज़ोर ढांचों के करीब जाने से गुरेज किया जाए। ख़ास तौर पर दही और पहाड़ी इलाकों में रहने वाले लोगों को मोहतात रहने का मशवरा वो दिया गया है, क्योंकि तेज़ हवाएं कमज़ोर दरख्तों और बिजली के खंभों को नुकसान पहुंचा सकती हैं। वहीं माहिरीन के मुताबिक मौजूदा मौसमी सूरत हाल किसानों के लिए एक बड़ा इम्तिहान बन सकती है। सेब, चेरी और दिगर फलों की फसल इस वक्त हसास मरहले में है और ज़ालाबारी या तेज़ बारिश बागात को नुकसान पहुंचा सकती है। कई किसानों ने हुकूमत से अपील की है कि अगर नुकसान होता है तो मुतासरीन के लिए इमदादी इक़दाम किए जाएंगे। वहीं सोशल मीडिया पर मौसम के हवाले से मुख्तलिफ अफवाहें और गैर मुसद्दिका इतलात भी गर्दिश कर रही हैं। बाज़ पोस्ट्स में शदीद तूफ़ान या गैर मामूली बारिश के दावे किए जा रहे हैं। ताहम हुकाम ने आवाम से कहा है कि सिर्फ सरकारी मौसमी अपडेट्स और मोतबर ज़राए पर यकीन करें। इंतज़ामिया ने डिज़ास्टर मैनेजमेंट टीमों को भी अलर्ट रहने की हिदायत दी है, ताकि किसी भी हंगामी सूरत हाल से फौरी तौर पर वो निपटा जा सके। उधर शहरी इलाकों में बारिश के बाद मौसम खुशगवार हो गया है और गर्मी की शिद्दत में कमी महसूस की जा रही है, लेकिन इसके साथ ही बिजली की आंख मचोली और सड़कों पर पानी जमा होने की शिकायत भी वो सामने आ रही है। श्रीनगर समेत कई इलाकों में बारिश के बाद ट्रैफिक जाम देखने को मिला, जबकि कुछ नशीबी इलाकों में पानी जमा होने से लोगों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। वहीं माहिरीन का कहना है कि आने वाले 2 दिन जम्मू और कश्मीर के लिए मौसमी एतबार से अहम रहेंगे। अगरचे कोई बड़ा खतरा जाहिर नहीं किया गया, लेकिन मुकामी सतह पर शदीद मौसमी सरगर्मियाँ अचानक सूरत हाल बदल सकती हैं। वहीं आवाम से अपील की गई है कि वो गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें, मौसम की ताज़ा अपडेट्स पर नज़र रखें और एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें, ताकि किसी भी नाखुशगवार वाक़े से महफूज रहा जा सके। या नाज़रीन, अगर आप इस तरह के और भी न्यूज़ देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।
لائک کر سکتے ہیں اور شیئر کر سکتے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، شکریہ۔